अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। है जी लैंड क्रूजर प्राडो 2012। इसके अंदर मिसफायर का एरर कोड आ रहा था, इन्होंने एरर कोड इरेज करवाया लेकिन कार अभी भी मिसफायर कर रही है। पहले हम इसके इंजेक्टर्स की वायर को चेक करेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे इसके फर्स्ट नंबर के इंजेक्टर की वायर को चूहे ने काटा हुआ है। इंजन है 1GR वी टाइप का इंजन, और वी टाइप के इंजन में हमारे पास जो लेफ्ट साइड का फर्स्ट सिलेंडर होता है वो होता है सिलेंडर 1, और जो हमारे पास राइट साइड का फर्स्ट सिलेंडर होता है वो होता है सिलेंडर 2, और इसी तरह इसका टाइमिंग ऑर्डर होता है। ये देख सकते हैं इसका इलेक्ट्रिकल वायरिंग डायग्राम भी आपके साथ शेयर कर दिया जाता है। कार के इंजेक्टर की वायर्स को हमने दोबारा से ज्वाइन कर लिया है। इन केस अगर आपको उसकी वायरिंग चाहिए तो आपके साथ इसका इलेक्ट्रिकल वायरिंग डायग्राम भी शेयर कर दिया जाता है। इसके इंजन कंट्रोल मॉड्यूल का डायग्राम यहाँ पे आप सिलेंडर 1, 2, 3, 4, 5 एंड 6 सबको चेक कर सकते हैं। क्रूजर प्राडो में एक सिस्टम ऐड किया जाता है जिसको कहा जाता है सेकेंडरी एयर इंजेक्शन सिस्टम। बेसिकली पर्पस होता है कि एग्जॉस्ट के अंदर फ्रेश एयर को या ऑक्सीजन को इंटर करवाना। देख सकते हैं ये लगा होता है इसका सेकेंडरी एयर इंजेक्शन पंप, और इसके अंदर दो वॉल्व लगे होते हैं जिसको एयर स्विचिंग वॉल्व भी कहा जाता है। इसको ठीक करने के बाद अब हम इंजेक्टर्स की वैल्यू चेक करेंगे कि हमारा स्टिल मिसफायर का कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, और यहाँ पे देख सकते हैं हमारा मिसफायर का प्रॉब्लम हल हो चुका है। सेकेंडरी एयर इंजेक्शन सिस्टम में एक एयर पंप होता है जिसको इंजन कंट्रोल मॉड्यूल वाल्व के जरिए से स्विचिंग करवाता है, एयर को भेजता है एग्जॉस्ट के अंदर। पर्पस होता है कैटालिटिक कन्वर्टर को जल्दी से जल्दी हीट अप करना, ताकि वो जल्दी से जल्दी अपनी परफॉर्मेंस पे आ जाए। जल्दी कैटालिटिक कन्वर्टर हीट अप होगा उतने ही अच्छी तरह से वो मोजर गैसेस को फिल्टर कर पाएगा। यूज किया जाता है सेकेंडरी एयर इंजेक्शन सिस्टम। कार के अंदर सेकेंडरी एयर इंजेक्शन सिस्टम की कैलिब्रेशन भी होती है, लेकिन इस कार के अंदर इसका कैलिब्रेशन का कोई भी ऑप्शन मौजूद नहीं है। इन केस अगर आपको सेकेंडरी एयर इंजेक्शन सिस्टम से रिलेटेड कोई एरर कोड आ रहा है तो आपकी हो सकता है कि कैलिब्रेशन का प्रॉब्लम हो। पंप के ऊपर दो वाल्व्स लगे होते हैं जिसको इमिशन कंट्रोल एयर वाल्व सेट कहा जाता है। ये इवेपोरेटिव इमिशन को भी कंट्रोल करते हैं और इसके साथ साथ सेकेंडरी एयर इंजेक्शन सिस्टम को भी कंट्रोल करते हैं। वैल्व्स को कंट्रोल करने के लिए एक ड्राइवर यूज किया जाता है जिसको एयर इंजेक्शन ड्राइवर कहा जाता है। कंट्रोल मॉड्यूल इसी एयर इंजेक्शन ड्राइवर की मदद से इन तमाम वाल्व्स को और एयर पंप को कंट्रोल करता है। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी, आपके लिए बेनिफिशियल होगी। वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो, बेनिफिशियल हो तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक स्टे ट्यून्ड। अल्लाह हाफ़िज़।